हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ प्रिया एंड वेलकम बैक टू माय चैनल सक्सेस पॉइंट। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वाटर एनिमल्स, बर्ड्स और इंसेक्ट्स के बारे में। तो इजी वन ही बच्चों को बताने हैं, तो इस वीडियो में मैं आपके साथ इजी जो है डिस्कस करूँगी, वही आपने बच्चों के साथ डिस्कस करने हैं। तो इससे पहले कि हम स्टार्ट करें, हम अपने प्रीवियस वीडियो का ओवरव्यू कर लेते हैं कि उसमें हमने क्या पढ़ा था। तो उसमें हमने पढ़े थे ट्रांसपोर्टेशंस, तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की बात की थी हमने वहाँ पर। तो अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सारे लिंक्स प्रोवाइड किए हैं, आप वहाँ पर जाकर उनको केयरफुली देख सकते हैं। तो हम आज की वीडियो से स्टार्ट करते हैं, तो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे वाटर एनिमल्स, जो कि पानी में रहते हैं एनिमल्स। तो ये सारे एनिमल्स हैं जो कि पानी में रहते हैं, हम इनको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। अब आपने सुना होगा कि पानी में फ़िश रहती है, तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ़िश होती हैं, उनके डिफरेंट डिफरेंट नेम्स होते हैं जो हमें बच्चों को बताने हैं, जो ईजी हैं। तो स्टार्ट करते हैं फ्रॉम द वेरी फर्स्ट। शार्क, हिंदी में भी क्या बोलते हैं? शार्क। वेल, हिंदी में भी वेल। ऑक्टोपस, हिंदी में भी ऑक्टोपस। सी हॉर्स, समुद्री घोड़ा। जेलीफिश, जेलीफिश। डॉल्फिन, हिंदी में भी सेम एज डॉल्फिन। टर्टल, इसको टोटवाइज भी बोलते हैं और हिंदी में बोलते हैं कछुआ। स्टारफिश, सितारा मछली। क्रैब, केकड़ा। तो ये थे वाटर एनिमल्स। अब हम बात करेंगे बर्ड्स की, जो कि फ्लाई करते हैं। तो ये हम वन बाय वन सारे डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पिजन, कबूतर। स्पैरो, चिड़िया। मैना, मैना। स्वैलो, अवावील। क्वेल, बटेर। पार्ट्रिज, तीतर। कुकू, कोयल। स्वैन, हंस। आउल, उल्लू। पेंगुइन, हिंदी में भी सेम एज पेंगुइन। हिंदी में इसके और भी बड़े सारे नाम हैं, लेकिन हमने इजी वन लिया है ताकि बच्चों को इजी रहे समझना। तो कई सारे ऐसे बर्ड्स हैं, एनिमल्स हैं, जिनके हिंदी में बहुत डिफ़िकल्ट होते हैं नेम्स, तो वो बच्चों को नहीं समझ आते हैं। तो अगर आपको लगे कि डिफ़िकल्ट है तो आप अवॉइड करिए। तो बट नॉलेज के लिए मैंने यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया है इसमें। नेक्स्ट, पीकॉक, मोर। ऑस्ट्रिच, शुतुरमुर्ग। नाइटिंगेल, बुलबुल। पैरेट, तोता। क्रो, कौवा। ईगल, बाज। हैन, मुर्गी। वुडपैकर, कठफोड़वा। अब जैसे ये डिफ़िकल्ट है बच्चों के लिए, तो आप ना बताइए उसे हिंदी में। कोक, मुर्गा। डक, बत्तख। वल्चर, गिद्ध। किंगफिशर, तो इसको हिंदी में नीलकंठ भी बोलते हैं और किलकिला भी बोलते हैं। जो आपको इजी लगे बच्चों को बताना, आप इसमें से वो चूज़ कर लेना। तो ये थे बर्ड्स। अब हम बात करेंगे इंसेक्ट्स के बारे में। बटरफ्लाई, तितली। स्पाइडर, मकड़ी। हनी बी, मधुमक्खी। कॉकरोच, तिलचटा। एंट, चींटी। बीटल, झिंगूर।
लेडीबग, गुबरेला। ड्रैगन फ्लाई, हिंदी में भी ड्रैगन फ्लाई। मॉस्किटो, मच्छर। वैस्प, ततैया। क्रिकेट, झिंगूर। ग्रास होपर, टिड्डी। सिल्क वॉर्म, रेशम कीड़ा। तो ये थे इंसेक्ट्स। तो ये इजी वन है जो कि हमने यहाँ पे डिस्कस किया है, इतने आप बताओगे बच्चों के लिए इनफ है। तो इसी तरह से इंग्लिश और हिंदी में उसको साथ साथ में बताएं, ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करें कि उनको इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में आप ज़रूर बताएं हर एक चीज़। चाहे अगर आपको लगता है कि हिंदी में बच्चों के लिए डिफ़िकल्ट होगा, कई सारे यहाँ पे वर्ड्स हैं, हो सकता है हिंदी में डिफ़िकल्ट हो, वो ना बताइए उसे। बट बाकी जितने भी हैं ज़्यादा मतलब कोशिश रखिए कि दोनों साथ साथ में पढ़ाइए, इंग्लिश और हिंदी। तो थैंक यू। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ press the like button and also subscribe my channel if you want to get all the notification related to important facts and points. Thank you.